हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल प्रोजेक्ट टैली। माय नेम इज विहांकन। आज हम डोर अलार्म बनाएंगे। आपको डोर अलार्म बनाने के लिए 7 मटेरियल्स की ज़रूरत है। डीसी बजर, नेल, 2 पेपर पिन, कार्डबोर्ड का पीस, 9 वोल्ट बैटरी कनेक्टर, SPST स्विच, 9 वोल्ट बैटरी। आपको एक ये पेपर पिन लेना है, इसको प्लायर की मदद से सीधा करना है। अगर आप चाहें तो हाथ से भी कर सकते हैं। ये सीधा हो जाने के बाद आपको इसके प्लास्टिक को रिमूव करना है। देखिए इस प्रकार। प्लास्टिक निकलने के बाद ये ऐसा दिखेगा। अभी आपको ये नेल के साइज का इसको रोल करना है। कुछ ऐसा। आपको अब बैटरी, बजर और स्विच को इस पोजीशन में कार्डबोर्ड पे स्टिक करना है। अभी आपको बैटरी कैप के रेड वायर को इधर सोल्डर करना है और बजर के रेड वायर को उसके स्विच के सेकंड साइड पर सोल्डर करना है। अब आपको बैटरी कैप के ब्लैक वायर का थोड़ा सा रबर निकालना है टिप के वहाँ से। और फिर इस नेल के ऊपर रोल करना है। अब आपको यहाँ इस नेल को स्टिक करना है। मैंने अभी दूसरी पेपर पिन का प्लास्टिक निकाल लिया और उसे थोड़ा सा कट कर लिया। अभी आपको ये करना है कि इस बजर के ब्लैक वाले वायर को इससे कनेक्ट करना है। कनेक्ट हो जाने के बाद आपको इधर इसे स्टिक करना है। आप देख ही सकते हैं हमारा डोर अलार्म रेडी हो गया है। अभी मैं आपको इसे यूज़ करके बताऊंगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और अगर आपके कोई क्वेश्चन या फीडबैक हो तो प्लीज़ कमेंट करें।